That's a punishment. अभी आपकी मस्तानी आंखों की शरारतें, उनकी मस्तियाँ। कौन सी औरतें? अब कैसे बात कर रही हैं आप? एक तो मुझे आंखों में कुछ चढ़ा गया है, बहुत तकलीफ हो रहा है ऊपर से। अब आप बोल रहे हैं, कितना हार्ट हो रहा है पता है? अभी हार्ट बिल्कुल ऐसे भी यहाँ होता है जैसे बात कर रहा है। अगर सब और परेशान है। सही पकड़ा है। और ऐसे आए कारण थे मेरा। अरे और कितना पड़ेगा? खोल तो दिया लौंडे को।